Hi friends, I welcome you all to Kasksh, and this is the first video lecture for class 12 business studies. If we exclude the video of syllabus introduction, because एक वीडियो इसके पहले हमने दे चुका है आपको जिसमें हमने syllabus introduction डिस्कस किया था of business studies class 12. इस वीडियो से ऑफिशियली हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपने बिजनेस स्टडीज की कोर्स को फॉर क्लास 12. और जैसा कि मैं हर सब्जेक्ट के हर चैप्टर को पढ़ाने के पहले एक चैप्टर का ओवरव्यू देता हूँ, एक हेलीकॉप्टर व्यू देता हूँ कि भाई इस चैप्टर में आखिरकार मुझे क्या पढ़ना है, व्हाट आर द थिंग्स व्हिच वी विल स्टडी इन दिस चैप्टर. तो वैसे ही इस वीडियो में वी विल बी डिस्कसिंग द हेलीकॉप्टर व्यू ऑफ चैप्टर नंबर 1 व्हिच इज नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट. सो दिस इज द फर्स्ट चैप्टर ऑफ बिजनेस स्टडीज क्लास 12 एंड दिस इज नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट. ठीक है, इस चैप्टर में बेसिकली हम लोगों को मैनेजमेंट के ऊपर डिस्कशन करना है कि भाई मैनेजमेंट किस चिड़िया का नाम है. ठीक है ना, तो क्या क्या चीजें हम लोगों को इस चैप्टर में पढ़नी है सबसे पहले हम लोग ये डिस्कस करेंगे एंड देन वी विल स्टार्ट विद आवर चैप्टर कि चैप्टर के अंदर क्या क्या चीजें हैं. ठीक है, सो पहला पॉइंट जो हम लोग पढ़ेंगे, बिकॉज सिंस ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट ही मैनेजमेंट के ऊपर बेस्ड है, तो हम लोग को ये तो जानना पड़ेगा कि भाई मैनेजमेंट किसको बोलते हैं, व्हाट इज मैनेजमेंट. तो सबसे पहला डिस्कशन विल बी व्हाट इज मैनेजमेंट, मैनेजमेंट क्या होता है, एंड इसके डेफिनेशन के ऊपर हम लोग गौर करेंगे कि व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट. बहुत बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हैं जिन्होंने अपना अपना डेफिनेशन दिया हुआ है, सो वी एनालाइज मेनी डेफिनेशंस और उनके बेसिस में हम लोग अपना एक डेफिनेशन कंक्लूड करेंगे कि भाई मैनेजमेंट का मतलब ये होता है, जिससे कि हमको ये पता चले कि भाई मैनेजमेंट हमको समझ में आ गया. और जो डेफिनेशन हम लोग कंक्लूड करेंगे उस डेफिनेशन में हम लोगों को दो वर्ड्स सीखने को मिलेगा, वन इज इफेक्टिवनेस एंड वन इज इफिशिएंसी. दो शब्द हम लोग पढ़ेंगे डेफिनेशन में, इफेक्टिवनेस एंड इफिशिएंसी, और हम लोग इनके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे कि भाई इफेक्टिवनेस किसको बोलते हैं और इफिशिएंसी किसको बोलते हैं, व्हाट इज इफेक्टिवनेस एंड व्हाट इज इफिशिएंसी. हम लोग फिर उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे. जब ये वाला डिस्कशन हम लोग का कंप्लीट हो जाएगा देन वी विल बी डिस्कसिंग ऑन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट मतलब मैनेजमेंट के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, कैरेक्टर क्या होता है. अगर मैनेजमेंट को हम लोग पढ़ने जाएं तो मैनेजमेंट के क्या क्या कैरेक्टर्स होते हैं, क्या क्या मैनेजमेंट के फायदे होते हैं, क्या क्या मैनेजमेंट के चरित्र क्या होता है, क्या स्वभाव कैसा होता है मैनेजमेंट का, है ना. सो वी विल डिस्कस दीज. देन थर्ड डिस्कशन विल बी ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट. मैनेजमेंट हम लोग क्यों करते हैं, व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव बिहाइंड मैनेजिंग थिंग्स, व्हाई डू वी मैनेज, व्हाट इज द रीजन ऑफ मैनेजमेंट, व्हाट इज द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट. दिस विल बी this thing we'll be discussing objectives of management. कि भाई मैनेजमेंट जो हम कर रहे हैं, मैनेजमेंट करने में हम लोग को आगे पढ़ेंगे कि मैनेजमेंट करने में बहुत कॉस्ट इनकर होता है. देयर वी इनकर सो मच ऑफ कॉस्ट इन मैनेजमेंट. सो हम लोग ये सोचेंगे कि भाई जब इतना कॉस्ट हम लोग को लग रहा है तो हम लोग क्यों कर रहे हैं, कोई फायदा होगा तभी तो कर रहे हैं ना. तो हम लोग ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे एंड देन वी विल बी स्टडीइंग इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट. मैनेजमेंट करने से क्या फायदा है, अगर मैनेजमेंट नहीं करेंगे तो क्या नुकसान हो जाएगा, ये चीज हम लोग डिस्कस करेंगे. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. देन हम लोग मैनेजमेंट के नेचर के ऊपर डिस्कशन करेंगे कि भाई मैनेजमेंट जो हमारा है वो वेदर आर्ट्स है, कॉमर्स है या फिर साइंस है, या फिर तीनों का एक मिक्सचर है. आप लोग कॉमर्स लिए हैं 12th क्लास में, 11th क्लास में आपने कॉमर्स चूज किया, तो आप लोग ये मत सोचिएगा कि सिर्फ कॉमर्स पढ़ रहे हैं हम लोग. अरे कॉमर्स के स्टूडेंट्स में तो हमेशा बोलता हूँ वो लोग सब चीज पढ़ते हैं, आर्ट्स भी पढ़ते हैं, कॉमर्स भी पढ़ते हैं, साइंस भी पढ़ते हैं. और आप लोग जब ये वाला डिस्कशन करेंगे ना तो आप लोग को भी समझ में आएगा कि हाँ यार मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं मतलब हम लोग साइंस भी पढ़ रहे हैं, आर्ट्स भी पढ़ रहे हैं, कॉमर्स भी पढ़ रहे हैं, है ना. तो ये एक बहुत अच्छा डिस्कशन है कि मैनेजमेंट जो है वो आर्ट्स है, कॉमर्स है या साइंस है. एक बहुत अच्छा एनालिसिस हम लोग करते हैं इसके ऊपर में. देन वी हैव लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट. हम लोग मैनेजमेंट जब पढ़ेंगे तो हम लोग को उसके लेवल्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा कि मैनेजमेंट का इन टोटल वी हैव 3 लेवल्स, टॉप लेवल, मिडिल लेवल एंड लोअर लेवल. ठीक है, तो हम लोग को पढ़ना पड़ेगा कि भाई मैनेजमेंट के अलग अलग लेवल्स क्या क्या होते हैं, व्हाट आर द डिफरेंट लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट. ये हम लोग पढ़ेंगे, टॉप लेवल, मिडिल लेवल एंड लोअर लेवल. जब हम लोग ये पढ़ लेंगे तो वी विल डिस्कस फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन, क्योंकि इस फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में हम लोग 5 फंक्शन पढ़ेंगे मैनेजमेंट का, जो कि मैंने आपको सिलेबस इंट्रोडक्शन सीरीज में भी बताया है कि मैनेजमेंट के 5 फंक्शंस होते हैं. मैनेजमेंट एक प्रोसेस है और उस प्रोसेस में 5 फंक्शंस या 5 पार्ट्स होते हैं, 5 स्टेप्स होते हैं. उन 5 स्टेप्स या उन 5 फंक्शंस टू बी एग्जैक्ट, उन फंक्शंस के ऊपर पूरा का पूरा चैप्टर्स हम लोगों को आगे पढ़ना है, व्हिच इज प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग. 5 चैप्टर्स हैं जो कि हम लोगों को फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट से रिलेटेड चैप्टर्स पढ़ना है. सो दिस इज बेसिकली अ पॉइंट, अ कांसेप्ट, अ डिस्कशन. एक पेज का डिस्कशन है इस चैप्टर में और उस एक पेज के ऊपर में 5 अलग चैप्टर हम लोगों को 12th क्लास की बिजनेस स्टडीज में पढ़ना है. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट.
इसमें हम लोग जानेंगे कि मैनेजमेंट में क्या क्या फंक्शंस होते हैं। प्लानिंग करते हैं हम लोग, पहले सोचते हैं कि हमको क्या करना है, फिर उसके हिसाब से हम लोग अलग अलग सामान इकट्ठा करते हैं, फिर उसके हिसाब से हम लोग रिसोर्सेज इकट्ठा करते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज इकट्ठा करते हैं, हम लोग उस हिसाब से लेबर्स इकट्ठा करते हैं, फिर जाके हम अपना काम स्टार्ट करते हैं और फिर जाके हम चेक्स एंड बैलेंसेस देखते रहते हैं कि भाई जो काम सोच रहे हैं वो सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सो दिस इज व्हाट वी कॉल फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। ठीक है, जब फंक्शंस भी हम लोग पढ़ लेते हैं, सो देन वी हैव अनदर डिस्कशन ऑफ कोऑर्डिनेशन, कि कोऑर्डिनेशन कितना इंपॉर्टेंट है। कोऑर्डिनेशन मतलब सामंजस्य बिठाना। आपने बहुत सारे फंक्शंस को सोच लिया, बट उन फंक्शंस के बीच में एक कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। आप प्लानिंग जो कर रहे हैं उसके हिसाब से आपका स्टाफिंग होना चाहिए, उसके हिसाब से डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ऑर्गेनाइजिंग सब उसके हिसाब से होना चाहिए। सो दिस इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन। और कोऑर्डिनेशन में वी विल डिस्कस मीनिंग ऑफ कोऑर्डिनेशन। सबसे पहले तो ये जानना पड़ेगा कि कोऑर्डिनेशन होता क्या है, देन वी विल डिस्कस कि इसके फीचर्स क्या होते हैं, इसका क्या कैरेक्टर होता है, कैसा होता है कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन करने से क्या फायदा नुकसान होता है, देन वी विल बी डिस्कसिंग इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन, कि भाई अगर कोऑर्डिनेशन करेंगे तो क्या फायदा होगा, अगर नहीं करेंगे तो क्या नुकसान होगा, एंड ऑल दैट, कि कोऑर्डिनेशन करने से क्या क्या चीजें चेंजेस हो जाती है हमारे ऑर्गेनाइजेशन में, हमारा ऑर्गेनाइजेशन का क्या फायदा हो जाता है। और लास्ट में एक छोटा सा डिस्कशन है मैनेजमेंट इन 21st सेंचुरी। आज के जमाने में कैसा मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट आज से पहले कैसा होता था और अभी जब इतने बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस आ रहे हैं, एक एक ऑर्गेनाइजेशंस पूरे 200 कंट्रीज में, 100 कंट्रीज में, एप्पल, गूगल, फेसबुक, मतलब ये जो मल्टीनेशनल कंपनीज है, इंडिया में देखे तो इन्फोसिस, विप्रो, ये सब बहुत सारी कंट्रीज में ऑपरेट हो रहे हैं। तो ये लोग कैसे मैनेजमेंट करते हैं कि इतनी सारी कंट्रीज में 21st सेंचुरी में ये लोग मैनेज अपने ऑपरेशंस को, अपने प्रॉफिट्स को, सब अपने सब चीज को मैनेज कर रहे हैं और उसके बाद भी प्रॉफिटेबल रह पा रहे हैं। सो हम लोग इस डिस्कशन से अपना चैप्टर कंक्लूड करेंगे, ठीक है ना। सो दिस इज जस्ट अ वेरी स्मॉल वीडियो लेक्चर जहां पे मैंने आपको सब चीज समझाया कि हम लोग इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे। अब हम लोग पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे इस चैप्टर में कि व्हाट आर द थिंग्स व्हिच वी हैव टू स्टडी। तो बहुत अच्छा से मैंने आपके लिए नोट्स प्रिपेयर किया। दिस इज इनफैक्ट द बुक संजीवनी फॉर क्लास 12 बिजनेस स्टडीज। तो इसके बेसिस में, इसके हेल्प से हम लोग पूरा का पूरा चैप्टर 1 एकदम मक्खन की तरह क्लियर करेंगे और एक एक चीज आप लोगों को समझ में आएगी। दिस इज समथिंग व्हिच आई कैन गारंटी। एक भी पॉइंट ऐसा नहीं होगा जहां पर आप लोगों को डिस्कनेक्ट फील होगा। आप लोगों को सब चीज लगेगी कि बहुत लॉजिकल है। बहुत लोग बिजनेस स्टडीज को एक थ्योरी परसीव करते हैं, दे फील कि बिजनेस स्टडीज इज अ थ्योरी सब्जेक्ट, बट आई पर्सनली बिलीव दैट बिजनेस स्टडीज इज वन ऑफ द मोस्ट प्रैक्टिकल सब्जेक्ट अनलेस एंड अनटिल आप उसको इम्प्लाई कीजिए लाइफ में, ठीक है। आप बिजनेस स्टडीज को याद करेंगे, रट्टा मारेंगे, विल नॉट मेक सेंस, विल नॉट हेल्प। आप बिजनेस स्टडीज को सिर्फ याद करते चलेंगे, रट्टा मारते चलेंगे कि मेरे को एग्जाम में पास होना है, नॉट हेल्प। आप हो सकता है एग्जाम में अच्छे नंबर ले आए, बट विल नॉट हेल्प इन लॉन्ग रन। लॉन्ग रन में आपको अंडरस्टैंडिंग, बिजनेस एक्यूमेंट डेवलप करना पड़ेगा, है ना। सो हम लोग एकदम लॉजिकली एक एक चीज को समझ के, और ऐसा नहीं कि सिर्फ समझेंगे भी, एग्जाम भी पास करना, एग्जाम पास करना इज आल्सो आवर प्रायोरिटी। एग्जाम में 95%, 98% लाना इज आल्सो आवर प्रायोरिटी। तो हम लोग याद भी करते चलेंगे एंड एट द सेम टाइम अपने लोग समझते भी चलेंगे, बट द फर्स्ट फोकस विल बी पहले समझना, देन याद करना, देन उसका रट्टा लगाना। रट्टे लगाने की तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बिकॉज देखिए क्या होता है, जब हम लोग कोई चीज समझ लेते हैं उसके बाद उस चीज को पढ़ते हैं ना, तो याद नहीं करना पड़ता है, वो ऑटोमेटिकली याद हो जाता है। बट आप किसी चीज को समझे नहीं आ रहा, आप सिर्फ याद करते जा रहे हैं, विल नॉट मेक सेंस, ठीक है। सो दिस इज इट फॉर टुडेज वीडियो। दिस इज जस्ट एन इंट्रोडक्टरी वीडियो नंबर 1 फॉर बिजनेस स्टडीज ऑफ क्लास 12. We will be sharing more video lectures soon with us. So for that, stay connected with us. Subscribe to our channel. If you like this video, please don't forget to share this video among your friends because sharing is caring. ठीक है? मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए सीखते रहिए, keep learning, keep growing. सीखते रहिए और जीतते रहिए. This is Kasksh signing off. Bye bye and enjoy.